हेलो गाइस, तो राइट नाउ वी आर इन mathoka वाटरफॉल। हम आए हैं जी, आज दूसरा दिन था ट्रेनिंग की और थोड़ा वो काफ़ी एग्जॉस्टेड हो गए थे। उसके बाद हम आगे mathoka वाटरफॉल, ये देखें मैम हमारे साथ है। हेलो, तो वी आर एक्सप्लोरिंग mathoka। उसके बाद हम दोबारा जाएंगे कोई और प्लेस, तो वो भी आपको इंटरव्यू देते ना, बहुत अच्छा था। तो गाइस, हम इस वक्त हैं mathoka में, और ये मैडम आपको डर लग रहा है? सच में डर लग रहा है? तो मैम को डर लग रहा है, बट मैं नहीं डरती, लेकिन ये लोग बदतमीज लोग डराएंगे। शादी बड़ा मुश्किल काम है। हाँ जी, हम mathoka में थे, यहाँ पे हमने काफ़ी इंजॉय किया। अब हम थोड़ा सा नीचे एक और व्यू पॉइंट है, वहाँ पे जाएंगे और वहाँ से हम जाएंगे वापस दिल्ली। हाँ जी, तो हम ऊपर से आ गए वाटरफॉल से, और यहाँ पे भी एक खूबसूरत सा टूरिस्ट पॉइंट बना हुआ है। और मज़े की बात ये है कि यहाँ पर रश थोड़ा कम है, रश नहीं है, सो कैंपिंग वाली साइड है। तो हम यहाँ पे बैठे हैं थोड़ी देर, नाले की जो दरिया की आवाज़ है, पानी की आवाज़ है, और ये जो खूबसूरती है, हम थोड़ा सा मज़ीद इंजॉय करके फिर यहाँ से निकल जाएंगे। और फिर हम होटल जाएंगे। अभी हमने चाय ऑर्डर किया है, जिससे चाय आती है हम चाय पीते हैं। देन स्टे ट्यून्ड। सो गाइस, अभी हम इंडियन बॉर्डर में मौजूद है। खरमंग का इलाका है, देख सकते हैं कितना खूबसूरत है। यहाँ पे इंडस रिवर जो कि डायरेक्ट इंडिया से आ रहा है, और आगे जाके अशोक धारा के साथ भी, अशोक जो दरिया अशोक है उसके साथ भी मिलेगा ये। और ये बहुत ही खूबसूरत जगह है। अभी हम mathoka वाटरफॉल से आए हैं, अभी हम होटल वापस जाएंगे और कल हम जाएंगे खामोश वाटरफॉल, वो भी आपको दिखाएंगे। सो स्टे ट्यून्ड। क्या नहीं, मैंने सारा किया बगैर पकड़े।